दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हवाई वाईफाई प्राइम 2018 इसमें ये मसला है कि इसमें चार्ज लगाते ही चार्जिंग का लोगो एक दफ़ा बस ब्लिंक कर जाता है, फिर नहीं आता और ये सेट ऑन भी नहीं हो रहा। दोस्तों, ये हमारे लेवल 1 का रिपेयरिंग की पहली वीडियो है। आप देख सकते हैं, एक दफ़ा चार्जिंग ब्लिंक कर दिया लोगो और फिर नहीं कर रहा है। अभी मैं दोबारा चार्जर लगा लेता हूँ। अभी दोबारा ये ब्लिंक कर गया और बस फिर नहीं आएगा और ये ऑन भी नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपका इसका हल बताऊंगा। एक दफ़ा फिर चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों, अभी इसको खोल लेते हैं कि इसमें क्या मसला है। अक्सर हवाई मोबाइल में ये मसला आता है, हवाई में, ओप्पो में और एमआई में। तकरीबन सब मोबाइलों में इसी तरह मसला आता है। चार्ज लगाते हुए ये इसका लोगो ब्लिंकिंग करता है। तो दोस्तों, इसके पेज खोल लेते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं इसका बैटरी का जो जैक है वो निकला हुआ है, वो कनेक्ट नहीं है। तो इस वजह से ये मसला कर रहा है। ये अक्सर गिरने से इस तरह हो जाता है। तो दोस्तों, अक्सर हवाई मोबाइल में इसमें पूरा लोगो हवाई लिखा हुआ आता है, फिर गायब हो जाता है, फिर लिखा हुआ आता है। लेकिन सिर्फ इस मोबाइल में ये चार्जिंग का लोगो दिखाई दे के एक दफ़ा दिखाई आ जाता है, फिर चला जाता है। अभी आप देख सकते हैं मैंने बैटरी का जैक लगा लिया है और उसने चार्जिंग शुरू कर दिया है। अभी इसको ऑन कर लेते हैं। अभी ये ऑन हो गया है। तो दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है जो नए मोबाइल रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं। ये इतनी डीप वीडियो नहीं है। ये मैंने बता दिया कि लेवल 1 वालों के लिए है। अभी हम इसको दोबारा चेक करते हैं। इसका बैटरी का जैक निकाल लेते हैं। और इसमें चार्जर लगाते हैं। तो दोस्तों, अभी भी वही मसला कर रहा है। तो ये मसला या बैटरी का जैक निकल जाए या बैटरी डेड हो जाए या इसका रिबन वगैरह ख़राब हो जाए, तो इस दौरान ये मसला करेगा। अभी हम इसका दोबारा लगा लेते हैं और फिट कर लेते हैं। दोस्तों, ये हमारे मोबाइल रिपेयरिंग की पहली वीडियो है, मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स की लेवल 1 वालों के लिए। तो दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई नई वीडियो आए और उससे आप कुछ फ़ायदा हासिल कर सकें। इस सीरीज़ में मेरे पास जो इल्म होगा वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ये उन लोगों के लिए भी है जो मोबाइल रिपेयरिंग नहीं करते
वो आम मोबाइल यूज़ करते हैं तो वो रिपेयरिंग वाले के जो ख़र्चा होता है उससे बच जाएंगे। सिर्फ आपके पास एक पेचकस होना चाहिए। तो दोस्तों, हमारी वीडियो देखने का शुक्रिया। बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। शुक्रिया।